सर्दी खांसी कफ का इलाज। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हमारे अबूज़र आयुर्वेदिक चैनल में आप सबका इस्तकबाल है। अगर किसी ने हमारे अबूज़र आयुर्वेदिक चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर ले और बाजू में घंटी के बटन को दबा ले। तो मैं आपके सामने एक बहुत बेहतरीन नुस्खा लेकर आया हूँ जो सर्दी खांसी और कफ के लिए बहुत कारगर नुस्खा है। तो मैं आपको सबसे पहले उन चीज़ों की तरफ ले जाना चाहता हूँ जो चीज़ें आपको चाहिए। सबसे पहले आपको एक छोटा सा कटोरा चाहिए। उसके बाद आपको उस कटोरे के अंदर एक गिलास पानी डाल देना है। गिलास में पानी डाल देने के बाद आपको एक कप हल्दी लेना है, यानी एक चम्मच हल्दी ले लेना है। एक चम्मच हल्दी, और वो भी बाजार की होनी चाहिए, यानी अपने हाथ से पीसी हुई, दुकान की नहीं होनी चाहिए, अपने हाथ की पीसी हुई हल्दी होनी चाहिए। एक चम्मच हल्दी आपको उस गिलास भर पानी में डाल देना है और उसको 5 मिनट तक आपको अच्छे से उबाल लेना है। उबाल लेने के बाद आपको इसको छान लेना है। छान लेने के बाद आपको इसके अंदर 10 बूंद नींबू का रस मिला लेना है। नींबू का रस मिलाने के बाद आपको इसको पी लेना है। उसके बाद इंशाअल्लाह आपका सर्दी जुकाम खांसी और बलगम कफ जो भी है आपके शरीर के अंदर वो सब खत्म हो जाएगा कुछ ही दिनों के अंदर। अगर किसी ने हमारे अबूज़र एवरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर ले, घंटी के बटन को दबा ले, लाइक करे, अपने दोस्तों में शेयर करे और कमेंट जरूर करे हमारा वीडियो आपको कैसा लगा।